दोस्तों आज होने वाली है पावरफुल थार और इस मॉन्स्टर लैम्बोर्गिनी के बीच ऑफ रोडिंग टेस्ट। तो चलिए देखते हैं इन दोनों में कौन ज्यादा पावरफुल है। लेकिन उसे देखने से पहले थार लवर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो दोस्तों सबसे पहले बारी आती है लैम्बोर्गिनी की और अब बारी आती है महिंद्रा थार की। तो दोस्तों आप कमेंट करके बताओ इन दोनों गाड़ियों में से कौन ज्यादा पावरफुल